अस्सलाम वालेकुम गाइस। यस वन से गुड मॉर्निंग टू आवर व्यूअर्स। गुड मॉर्निंग। देखिए परिंदे खड़े हैं, परिंदे बैठे हैं, सॉरी ये खड़े नहीं हैं। ओ कैमरा देख के तो सारे सीन से गायब हो गए। हाय छोटू सी चिड़ी बैठी है। तो सुबह सुबह कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है। स्कूल जाते हुए अच्छा लग रहा है? नहीं। तो क्या करना चाहती तुम? स्कूल नहीं जाना चाहती तो? मैं सुन जाती हूँ। जस्ट अ स्लैप ऑन योर फेस। था और बस हमारी गाड़ी भी रेडी है एंड जस्ट वी आर गोइंग टू सेट ऑफ फॉर आवर जॉब एंड यू कैन से समथिंग। बस आप लाइक शेयर कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। हर बार लाइक शेयर कमेंट करते हैं और सब्सक्राइबर बढ़ता है, सिर्फ दूसरा एक सब्सक्राइबर बढ़ता है बस, खाली सिर्फ एक सब्सक्राइबर बढ़ता है। 163 आफ्टर 2 days 164 आफ्टर 5 days 165 और अगले दिन देखो फिर 164 हो जाते हैं। पता नहीं ये सब्सक्राइबर मेरे करते क्या हैं। कमेंट में बता दिया करें ना कि वीडियोस अच्छी नहीं है, तो फिर मैं वीडियोस अच्छी करके तो मतलब अपलोड करूँ और फिर आप सब्सक्राइब करें। तो एनीवेज थैंक्स जिन्होंने सब्सक्राइब किया हुआ है और साथ साथ वीडियोस व्यू भी किया करें। और ये मैंने नेल पॉलिश भी आज नहीं लगाई है जी, ये देखें। तो यू कैन शो योर नेल्स ugly and these are very very sweet. Okay, bye bye. We are getting late, so we will meet you. Bye bye. अल्लाह हाफिज। सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। लाइक भी कीजिएगा। अच्छा बाय बाय। पौधा लगा हुआ है, मोती का पौधा अच्छा है ना, बहुत प्यारा। इसमें एक फूल लगा हुआ है, ये देखो इतना अच्छा है, नाइस। आप देखते जाएं, बाय, सब्सक्राइब करते जाएं। अल्लाह हाफिज।